हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है अभिजीत हलदार और आज हम रिव्यू कर रहे हैं HyperX फ्यूरी का 240 GB, जिसका हमने अनबॉक्सिंग रिव्यू पहले ही अपलोड कर दिया है। तो ये HyperX फ्यूरी 240 GB 2.5 SSD हार्ड डिस्क। तो इसे हम इंस्टॉलेशन और विंडोज़ 10 बूटअप देखेंगे कितने जल्दी होता है और कैसे काम होता है। तो इसका पैकेट है, इसके साथ इसका अनबॉक्सिंग रिव्यू जो मैंने बताया पहले ही अपलोड कर दिया है। इसके साथ आता है ये इसको ठीक करने के लिए एक पैनल। किसी लैपटॉप में ये ज़रूर सेट होगा, लेकिन इस लैपटॉप के लिए ये ज़रूरी नहीं है। चलिए इसे टेस्ट करते हैं। तो इसे मैंने इंस्टॉल किया है डेल के एक लैपटॉप में, जिसका मॉडल नंबर है 3542 और इसमें 4 GB का रैम है। 500 GB का हार्ड डिस्क था HDD, जो मैंने रिप्लेस करके ये HyperX फ्यूरी इंस्टॉल कर रहे हैं। तो HyperX फ्यूरी कितना फास्ट है चलिए देखते हैं। इसका बैक पैनल में इसका हार्ड डिस्क लगाने का जगह है। तो चलिए, मैंने इसे पहले से ही इसका बैक पैनल खोल के रखा है। तो यहाँ पे जो है कि हार्ड डिस्क का पैनल है। ये जो स्टील का पैनल है देख रहे हैं, ये HDD हार्ड डिस्क के साथ जो इनबिल्ट था उसके साथ आ रहा। तो मैंने ये 2 स्क्रू निकाले और इस SSD हार्ड डिस्क के साथ अटैच कर दिए। इसको यहाँ पे रख के चलिए सेट हो गया। अब इसे स्क्रू कर देते हैं। चलिए देखते हैं इसका बूट टाइम कितना है। विंडोज़ 10 है, तो मैंने क्लिक किया। विंडोज़ 10 मैंने पहले से इसमें इंस्टॉल करके रखा है। तो आप देख सकते हैं बहुत जल्दी ये बूट अप करता है, बहुत जल्दी। अप्रॉक्स 3 या 4 सेकंड में आपका फुल सिस्टम बूट अप हो जाएगा। आप इसमें कुछ भी एप्लीकेशन रन कर सकते हैं विंडोज़ स्टार्टअप से ही। मैंने इसमें फोटोशॉप, कोरेल ड्रॉ, ऐसे बहुत सारे विंडोज़, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 2016 भी इंस्टॉल करके रखे हैं। तो मैंने फोटोशॉप रन किया, देखिए एक्सेल खोल रहा हूँ। जस्ट ए ब्लिंक ऑफ आइज, बहुत फास्ट ये SSD है। HyperX फ्यूरी जो कि किंगस्टोन की एक बहुत ही अच्छा SSD है, डिस्क है 240 GB का, जो अफोर्डेबल प्राइस भी है। मैंने इस Amazon.com से 5198 में ख़रीदा है। आप मेरा पहला जो वीडियो है अनबॉक्सिंग रिव्यू वो चेक कर सकते हैं। Amazon.com की पैकिंग और वगैरह के बारे में आप वहाँ पे मुझे कमेंट कर सकते हैं, लिख सकते हैं। और ये था HyperX फ्यूरी का SSD का इंस्टॉलेशन और बूट अप टेस्ट। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक दीजिएगा, और कुछ भी अगर कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। ओके, थैंक यू गाइस, थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियोस।